ये बच्चा अपनी गाइस चैलेंज 60 तो गाइस हम दोनों खेलने वाले हैं गाइस। तो उसका देख क्या ले कत्ता ले लेते हैं एक तो, और एक यूएमपी ले लेते हैं बस। हाँ, और एक उन बच्चों के लिए डेजर्ट लेनी थी यार, पर वो भाग गए। वो गाइस ये घुस के मैं नहीं आ पा रहा गाइस, घुस के मैं नहीं आ पाया। मैं क्या करूँगा, मेरे को गाइस मेरे को खेलना ही नहीं आता। हाँ गाइस तू अब चले गाइस, मेरे को दुबई में गाइस देखते हैं। 1v2 तो मार सकता है, 1v1 तो मार लिया, 1v2 नहीं मार पाया गाइस। 2 मिनट अच्छी गाइस आई एम नॉट नो बीज मूव। मैंने तो फिर भी अच्छी काम कर रहा था कि तू डैमेज देख बेटा, डैमेज देख। तू देख डैमेज देख, डैमेज देख 161 था, 20 ज्यादा क्या हुआ गाइस। अभी तो मैं खेल भी नहीं पा रहा था। मेरी बेच का मैं गाइस देखा स्किल्स देख रहे गाइस, लाइक एंड सब्सक्राइब करना गाइस। देख रहे घुस के मेरे कॉम्बिनेशन कितना खतरनाक है। हम दोनों साथ आ जाते हैं ना तो बड़े बड़े यूट्यूबर्स को हो देते हैं। हाँ इतनी बच्ची, और अब उसको राहुल सर के भी जानते हो, उसको भी हमने पूछा था। हम तीनों ने मिलकर लेजेंड गेमर, मैंने और है ना उसने बहुत गेमर भाई साहब। उन्होंने बम फेंक दिया तो तो इधर ही आ गया नोवी। अरे तूने गाइस देखो कितना चोर इंसान है। मैं किल उठा लिया, मेरा किल उठा लिया बेमतलब में। मैं भी तो गाइस में मरने मेरी ही नहीं है अब तो। इसने एसवीडी की एक गोली मारी, तेरी एक एचपी बचेगी। अरे गाइस नियो तो रोनी ने मेरे को वो द इन्फिनिटी यूज ने मेरे को गिफ्ट दिया ये बंदर क्या हाँ नियॉन कैरेक्टर है ना। मैं नीचे तो नहीं तू जा। अरे इधर कैसा गाइस इस गोद के मैंने तो कर दिया मेरे को। मैं मार ही नहीं पाऊंगा तेरा, दे बम फेंक दिया बस। गाइस वो न्यू इंसान हो गया। पता नहीं इसको रगड़ कैसे दिया, रग ले लूं हाँ चल बंदूक ले ले तेरी बात ना। अब बता तो अब गोष्ठी ये हमारी ऐसे कर सकता हूँ। ये दाच नहीं गाइस मेरा नेट नहीं आ रहा गाइस तो बहुत ही बोल रहा है। 316 मेरे को बचा ले यार, तो भी मार दिया। नहीं मार दे तो नो मार ले ना उसको मार ले बल्ले, उसको नहीं मार सकता क्या? मेरे चलाने ही आती तो ठीक है तो ऐसी आदि बता। गाइस कितना नूब इंसान है। इससे जो ये नहीं मरा ना तो गाइस आप इसके ना वीडियो में गालियाँ दे दे। नहीं मरा तो गालियाँ देना, और मर गया तो वापस गालियाँ देना। अरे ठीक गाइस कितना बताएगा तो भी गाइस सब्सक्राइब कर दो।
गाइस सुई में मारी इससे। कितनी देर की वीडियो बन गई है? 4 मिनट की। मेरी 5 मिनट, मेरी 5 मिनट एग्जैक्ट 5 मिनट। मेरी 5 मिनट 10 सेकंड की। 5 मिनट। अरे बाप रे। और मैं भी गया। 150 एचपी नहीं हुई, यहाँ पर छुपा हुआ, जल्दी जा। मेरे को खुद को मैं कित अरे मारनी है। यार, वो 150 एचपी पे यार, तू पागल। कहाँ पे है वो? वो उधर की साइड है जहाँ पर मैं स्पॉन था, वहाँ की साइड, उधर डब्बों की साइड था। मैं अब बंद निकल गया और कुछ चीज नहीं पता। वो रहा, दिखा मेरे को। अरे जिसकी भी सेटिंग है बहुत खतरनाक सेटिंग है। मैं सही बोल रहा हूँ, जिसकी भी सेटिंग है बहुत खतरनाक सेटिंग है। मुझे बनी नहीं। अरे क्या? अरे ग्लो वाली लग रही, ग्लो वाली लग रही। नहीं, उड़ जा। क्या है वो? नहीं नहीं मैं मर गया। साइड में फेंक देते थे। ओए बोल क्या हो रहा है बार-बार? मैं लेट के मार रहा हूँ। वो इंसान है कि हम लेट के मारते बनते हैं। मुझे डर चाहिए। भाई देखा, वो बंदे ऐसे खेलते हैं। ये हो गया, अब हमारा सही। अब सही है। कट्टा जाओ, डबल कट्टा, वो भी ऐसा। आप वीडियो में ये भाषा बोल ले तो सब इधर से डाल ले तू तो। मैं मर गया क्योंकि मैंने गाइस देखा कितना नहीं आता इसको नूब है। गाइस मेरे को मार खेलना नहीं आता। तू कौन सी एक गोली करनी है? मैं तो यूं मार दूं, अपना फ्लैश ही फेंक देते हैं, फेंक दे, मेरे को फेंकने की जरूरत नहीं है। तू तोड़। कैसे वो? मेरे को मर गया, मेरे को मर जाएगा। आज को ये गए थे, अब मरे ना दी। ये गए, देख कौन मरा? कोई मरे ना, अब सामने आ रहा था ये कहना। तो गाइस हम अब टीके लगा रहे हैं, उनने हमारा बहुत मजाक उड़ाया है, तो अब उनका मजाक उड़ा रहे हैं। उसने नहीं यार अब मेरे साथ खेलने से खेलना चल जाएगा। गाइस बहुत प्रो है नहीं ये तो बोल रहा था। अब देखते कितना प्रो है। मेरी भी है गाइस, मैं देख दिया। तो गाइस आज की वीडियो में इतना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। बाय।